हमने पापा की इतनी एक प्यारी पिक्चर आई है, ठीक है। हाँ। लेकिन पापा कितने क्यूट लग रहे हैं। लेकिन पापा राबिया भी गई, मैं भी। इतनी बर्फ में मधुबल ये सिंगल सेटअप पे जिनके पास कुछ ना हो नाचने को। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू सिस्ट्रोलॉजी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। सो आज का हमारा जो है वो लास्ट डे है यहाँ बूरबन में, जो कि बर्फ़बारी फिर से ज़ोरों पे हो रही है। और अभी मैं उठ की हूँ, मैंने सिर्फ चेंज किया है और मैं सिर्फ फ़ौरन बर्फ़ देखने आई हूँ। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी दिखा दूँ कितनी मज़ेदार बर्फ़ का जो है ना वो व्यू आ रहा है और सब कुछ इतना अच्छा लग रहा है। मेरी मम्मा तो तैयार हो गई हैं और इतनी प्यारी उन्होंने मेरी हैट पहन ली है इतना प्यारा, इतनी अच्छी लग रही हैं। और मैंने भी तैयार होना बाकी है क्योंकि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हुई हुई है। यार मेरी स्किन इतनी ड्राई हो गई है, ये आप लोग देख सकते हैं ना, छोटे छोटे पैचेस बन गए जिस जगह पे आए हुए हैं। तो मैं चिल्टन प्योर का प्योर निसिनामाइड जो है वो इनका सीरम है, ये बहुत अच्छा है जो कि मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। और आज मैंने सोचा कि मैं इसको ट्राई करती हूँ क्योंकि कहते हैं कि स्किन बैरियर है और उसके अलावा जो है ना ये आपकी जो है वो सीबम प्रोडक्शन नहीं होती है फेस में, उसको ये कंट्रोल करता है। यानी कि एक्स्ट्रा सीबेशियस ग्लैंड की वजह से एक्नी हो जाती है, तो इससे एक्नी नहीं होगी। सो सिर्फ अभी ये ड्राई पैचेस हुए हैं तो उसकी रिडक्शन के लिए आई एम यूजिंग दिस बिफोर मेकअप। सो इसके 1 to 2 ड्रॉप्स जो है वो इस्तेमाल करने होते हैं। अगर आप लोगों को भी चाहिए, अगर आप लोगों को बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है या आप लोगों के फेस पे सीबम प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, तो यू कैन यूज़ दिस प्योर नाइसिनामाइड। मैंने इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, यू कैन गो एंड परचेज योर्स एंड इट्स 100% ऑर्गेनिक। सो अब हम लोग तैयार हो गए हैं फाइनली, नाश्ते के लिए निकल रहे हैं। देखते हैं एडिट है जो पापा विल गाइड अस कि हमने किस डायरेक्शन में जाना है। रबी अभी तैयार हो के आ गई, बाकी सब तो फोटोशूट कर रबी को सुबह से खांसी आ रही है। पीछे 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 आंदा मेरी चल वे दाई चीरे वाले, हम हैं बर्फ वाले वेख दाई में साडा पैर गवाचा। तो मैं आपको सारा मंजर दिखा रही थी, खुद मैं बर्फीला भालू बन के आ रही हूँ इस वक्त और मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है। अब मैं कोई पैर नहीं जमा रही क्योंकि मेरे अम्मा अब्बा आगे गुजर चुके हैं, तो मेरे साथ साथ आए। ओह माय गुडनेस, मेरी मम्मी हमारी वीडियो बनाते हुए और मम्मा ने लगानी है अपने ख़ानदानी मोबाइल नंबर पे, जिस पे ख़ानदान देखेगा सब देखेंगे और लोग पसंद करते हैं। और मुझे तो मज़ा आ रहा है व्यू देखने का। और मेरी जो पिंक जैकेट इट इज़ कन्वर्टेड इनटू वाइट। मेरी मॉम इतनी खुश हो रही है, कह रही है इकरा बुढ़ी लग रही है क्योंकि इसकी आंखों पे भी बर्फ़ गिर गई है। यार मतलब अम्मियाँ ऐसे खुश होती हैं क्या? वही ये देखें, यहाँ पे जो है वो सारा बुफे सिस्टम था लेकिन हमें जगह नहीं मिली क्योंकि बहुत क्राउड हुआ हुआ है। सुबह सुबह सब लोग यहाँ पे आए हुए हैं। ये मानो साहिबा, ये लोग भी पिक्चर्स बना के आ गई हैं। यहाँ पे हीरू बैठी हुई है, भी पिक्चर बना के आ गई है। अब ये लोग नाश्ता कर रही हैं और वो जो है ना उसका बाहर शूट चल रहा है, जो कि आई थिंक शीशा ही ब्लर हुआ हुआ है बहुत ज़्यादा। और जब इतनी स्नो आपके बालों में इकट्ठी हो जाए, आपके बाल गिले हो जाए, आपकी मम्मा आपके बाल झाड़ रही है। वाह। तो अभी तक हम बाहर से स्नोफॉल इंजॉय कर रहे हैं और सब इधर नाश्ता, मतलब राबिया मिसिंग है, राबिया मम्मा को इसकी तो पता नहीं कि उसकी इसकी क्या ना किसे जाती हो उसकी ऐसे बैठी होती है। ठंड लग रही है तो जाहिर है बर्फ में आई हो, गर्मी तो तुम्हें लगे। लाल हो गए, जल नहीं गए, लाल हो गए मेरे, देखे रेड हो गए प्रॉपर। और ग्लव्स पहन के इधर आप का शूट होते हुए हीरा फैसल करते हुए और मैं कैमरा में वीडियो बनाते हुए। और बहुत ज़्यादा ठंड है और मेरी तबीयत और ख़राब हो रही है। यहाँ होना है इन लोगों का शूट और इन लोगों को लोकेशन ही नहीं समझ आ रही है। ये झूले शूले लगे, कहाँ सेलेक्ट किए जगह? बर्फ की जगह कहीं कहीं पानी भी है, ठीक है? बर्फ की जगह पानी है और ध्यान से स्लिप, ध्यान से होना। हाय अल्लाह, राबिया भी गई, मैं भी। राबिया ध्यान से। किसने मारी है? मैंने, क्योंकि मैं भी यहाँ से स्लिप हुई हूँ खुद भी।
यार मैं खुद हुई हूँ, इससे पता चलता है ये ट्रिप मेरे लिए बहुत अशुद्ध है, उसकी तबीयत भी खराब है। हाँ यार मुझे हाथ पकड़ो हीरू। ये देखा, ये जगह ही बहुत स्लिपरी है। बस इधर ही रुको ना, इधर ही खड़े होके पिक्चर्स लेते। चलो लेटो लेटो लेटो, नहीं गीली होती फटाफट ध्यान से यार, लेकिन नहीं रहा उसको आगे, तबीयत खराब है उसकी। चलो लेटो जल्दी। या अल्लाह, ये देखें ऐसे से करो, ऐसे से। ये सिर्फ करना आसान है। इट्स अ वीडियो। और वीडियो नहीं बनी थी दोबारा। राबिया पीछे से अपनी बैग दिखाओ जरा, जल के आई, मतलब जल के नहीं दिखाओ। इधर जाके जंप करो करो। ये अपनी मधुबाला बनी हुई है इधर, इतनी बर्फ में मधुबाला। ये सिंगल सेटअप पे जिनके पास कुछ ना हो नाचने को, वो ये काम करते हैं। ओह माय गॉड। यहाँ पे ना जो बर्फ जमा होती है ना, एकदम से नीचे गिरती है बहुत जोरों से, क्योंकि ना बर्डन बड़ा बढ़। ये देखा अभी गिरी है, मैं दरख्त के नीचे खड़ी हुई थी, ये बहुत ज्यादा। इंस्टाग्राम पे देख लेना। हाँ रेडी स्टार्ट। चलो जंप। वो देखें जनाब मेरे पापा, वो खड़े हुए हैं वो कॉर्नर पे से हाय। और वो यहाँ आ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। और उनका आज ये है कि फटाफट बच्चों पैकिंग करो, निकलना है, ये बर्फ़ तेज़ हो गई, इधर ही फंस जाएंगे। और हम यहाँ पे फंसना नहीं चाहते। आज फंसने वाला सीन है, आज नहीं निकल सकते। नहीं निकल सकते, रास्ते बंद है। फोन किया मैंने भी, फिर वो रास्ते सारे भी टोटल बंद। कल सुबह निकलेंगे। कल निकलेंगे, आज थोड़ी कम हो जाएगी, रात तक है, उसके बाद कम बारिश पड़ेगी तो क्लियर हो जाएगा। क्या हुआ इरा को? पापा की फोटो बनाओ, मेरी पापा की, हम सबकी बनाओ। राबिया अपने पैरों पे ग्लो मारते हुए, राबिया खुद ग्लो होते हुए। ये देखो मेरी उंगलियां स्वेल हो गई हैं। हाँ बेचारी की उंगलियां सूज गई हैं, और मेरे तो ऊपर सारी बर्फी हो गई। क्या ऐसे फिर आप भी गिरी हैं? मुझे निकाला वीडियो बना रहा था, ऐसे गिर के आया हूँ। ये फातिमा का रोना आ रहा है आज मुझे बहुत ज्यादा। राबिया मेरे पाँव यार प्लीज, मैं दिखाओ पा रहा हूँ। ज़्यादा कमा था, इसकी रह गई। तुम बाल देखो, तुम अपने, मेरे अपने बाल देखो, यहाँ से सारे वो बेचारे हो गए। ये और ज़ैनब ना, ठंडे हो गए हैं। हम भी यही करके बैठे हैं। और ज़ैनब जो है ना, ये लोग आके अपनी, मेरे तो बिल्कुल हाथ देखो रेड हो गए हैं, चल ही नहीं रहे हैं। कुछ भी नहीं, तुम्हें सुनाई नहीं देगा, तुम ब्लो ड्राई करो अपने हाथ। क्या कह रही हैं? क्या झाड़ रही थी अभी? बर्फ ये देखो पूरी टोपी में लेके आएगी। ये देखो ये देखो मम्मा डो मम्मा सही करना है यार। एक मिनट मम्मा, आंखें खोले मेरी। सो मैं अब अच्छे गेटअप में वापस आते हुए, ये मेरी मम्मा ना वीडियोस बना के लोगों को भेज के खुश होते हुए, मतलब आप लोग देख सकते हैं। और टोपी देखें, एंगल तो चेक करें ज़रा, टोपी तो सही पहने, बस स्माइल ही करती रहती हैं बैठ के। ये देखें अपने बच्चों की वीडियो बना के, और वो देख के ऐसे मुस्कुराती हैं। और सारा दिन हमारे व्लॉग्स भी ऐसे ही बैठ के देखती हैं। अल्लाह ही अल्लाह किया सेव कर लो ये पिक्चर, ड्राफ्ट में कर लिया। इनके हालात ये देखें, सड़ मर के आ गई हैं सारी। अल्लाह अल्लाह करो, अब बैठ के अल्लाह अल्लाह कर रही हैं। साइड ठीक हो रही है साइड। दिखाओ इरा, क्या दिखा रही हो? हमने पापा की इतनी पिक्चर, एक प्यारी पिक्चर आई है, ठीक है। हाँ। लेकिन पापा कितने क्यूट लग रहे हैं। लेकिन पापा जो राबिया के पाँव है ना, ये तंग करी जा रहे हैं, ये हैं। अब कह रही गरम कर दो, एक टांग मम्मा के पाँव टांग के नीचे रख दो, एक मेरे रख दो। चलो दरवाजा बंद करो ज़ैनब। फातिमा फैसल। मम्मा मैंने तो अभी ये पिक्चर ही नहीं लगाई थी, आपने मेरी पहले ही लीक कर दिया। कौन सी? और मैंने हाथ पोस्ट कर ली। कौन सी? मेरा पुत्र तो मार हो गया। क्या हुआ? मम्मा कह रही है माँ सदके जाए, मेरे पुत्र को ठंड लग रही है। मुझे भी लग रही है।
ऐसे भी लग रही है, ये तो मोटी ताजी बच्ची मुझे भी मोटा ताजा का छोटी बच्ची है, तुम तो बड़ी बच्ची हो। इसको तो खांसी लगी हुई है। और मुझे मुझे एक्टिंग लगी है। ये खाओ। मेरी अम्मा को इतने किन्नू पसंद है कि रास्ते से ना ये भी लेके आई हैं, फ्रिज में ला के रखी। ये तस्वीर है कि मम्मा को लगा पिक्चर बन रही है। आजे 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 आई दोबारा शॉट लेते हुए मेरी मम्मा डायरेक्टर बनते हुए अब हमने फातिमा की फोटो लेनी है। चलो जी, इसकी फोटो बनानी है। इसकी फोटो का टाइम हो जाता है, जल्दी आओ। बहुत यहाँ से इसके नीचे खड़े हो जाए अपने, जिसने अपने कंधे दबवाने हैं वो दबवा ले। उस जगह ये जो मेरी मम्मी है ना, ये तो बुगाने। मम्मा आपके हाथ फ्रीज हो जाएंगे बहुत बुरी तरह। चलो अब आप जरा ठीक है। हाँ जी, यहाँ लाने लगा उसको। हिलाएं। जल्दी आपने पिक्चर बनानी है, ये तो व्लॉग बन रहा है मेरा अभी। चलो चल हिलाएं हिलाएं। मम्मा आपके सर पे असली तूफान तो मेरे ऊपर आया है। तुम्हारे ऊपर? ओ माय गॉड, तो प्रॉपर बंदर ही ग्लव नहीं पहन के आया। पर बंदर लग रहे हैं। ये इसको कह रही हूँ, आपको नहीं कह रही। आप तो अच्छे लग रहे हैं। बंदर क्या मुझे? हाँ बंदर क्या, स्कूल रास्ता क्या भूल क्या लग रही हो? क्या? पिंक पैंथर। ओए अल्लाह, जरा दिखाना मैं कैसी पिंक पैंथर लग। मेरी जेब में बर्फ, क्या हुआ? मेरी जेब में बर्फ निकाल लें। मेरी जेब से बर्फ निकली। या अल्लाह, तो इसीलिए आप इसके बटन पता है ना आपको? हाँ। या अल्लाह, फातिमा सेल्फी बना लो तुम। अंकल ने कहा जी आता है बटन दबाना। ये अब राबिया बेचारी काम करते हुए वहाँ पे देखे। ये मामा पापा मेरे साथ मेरी भी एक बनाना मामा पापा के साथ। ये मैं आपको दिखा दूँ भाई, यहाँ पे ना कोई नीचाई भी है और इधर से ये देखें, यहाँ से इंसान अच्छा स्लिप हो सकता है अगर उसको दिल कर रहा है स्लाइड्स लेने का। साफ कर लो मेरी शर्ट से। नहीं वो कपड़ा ले ले। क्या मैं करूँ? मैं जेब बर्फ पड़ी। सबकी जेब में घुसी हुई है मेरे यार, किसी के पास वो कपड़ा नहीं इधर। और अब टिश्यू से होगा। क्या कह रहे थे पापा जी आप? यार बर्फ खा दी हमने सारी। मैं सारी बर्फ खा के मका दे निकल गई था। रोड खाली रोड बंद हुए पड़े। मामा बर्फ खाती हैं तो पापा कहते हैं कि सारी खा लो। ये देखें यार, 1 मिनट, ये क्या कर रही है मॉम? और ये देखें, हाँ, मुझे इस चबूतरे पे खड़ा कर दिया। अब मैं उतरूंगी कैसे? मेरी मम्मा झूले पे बैठते। मम्मा ना बैठना, मम्मा सर्द हो जाएंगी। खाली हाय दे बर्फ।